आज मैं आपको कफ के बारे में बताने जा रही हूँ। 5 साल से ऊपर के बच्चे जिन्हें कफ हो जाती है और सांस लेने में बहुत परेशानी होती है, छाती से आवाज़ आती है और नाक से कफ बहने लग जाती है। आइए देखते हैं कि इस परेशानी से हम कैसे बच्चों को बचा सकते हैं। आप देखेंगे ये लाइन, ये हमारी डायफ्राम की लाइन होती है। डायफ्राम होता है यहाँ पे, तो इसके अंदर ये सारा हमारा लंग्स का एरिया होता है। इसकी मसाज करेंगे नीचे की तरफ इस तरह से, पूरे हिस्से की मसाज करेंगे। ये सारे आपके लंग्स की मसाज होगी। इस तरह से आप इसको मसाज करिए, हौले हौले। आप हाथ से भी कर सकते हैं इस तरह से, या थंब से भी कर सकते हैं। आप यहाँ आ जाएं, 2 फिंगर के बाद इस पॉइंट पे, एक पॉइंट है हमारा, इसको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज दबाएंगे प्रेशर के साथ। फिर यहाँ से हम यहाँ आएंगे इस जगह पे, यहाँ भी एक पॉइंट है हमारा LU7, बहुत अच्छा पॉइंट है और इससे कफ निकलता है शरीर से और उसको बच्चे को रिलीफ मिलता है। इसके साथ ही एक ये पॉइंट है यहाँ पे, यहाँ बच्चा पीस फील करता है, उसका मन शांत होता है, टिक जाता है बच्चा। ये आप 1 मिनट के लिए प्रेशर दे सकते हैं यहाँ पे, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। एक सबसे ज़रूरी बात, क्योंकि कफ के साथ उसको सांस लेने की दिक्कत होती है, तो हम उसको ऑक्सीजन का लेवल बढ़ाएंगे। यहाँ कलर लगाकर ब्राउन कलर से, इस तरह से दोनों में हम ब्राउन कलर लगाएंगे, दोनों फिंगर्स में। इससे काफ़ी सांस लेने में उसे सहूलियत हो जाती है। और इस तरह से टेप में थोड़े से दाने लेके आप इस जगह पे लगा सकते हैं। इसको प्रेशर दे सकते हैं, और नहीं तो आप सिर्फ इस जगह की मसाज ही करेंगे, तब भी आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगी। सिर्फ डाउनवर्ड नीचे की तरफ मसाज करनी है इस तरह से। और ध्यान रहे कि बच्चे का पेट जरूर साफ होना चाहिए। यदि उसे कॉन्स्टिपेशन है तो उसके कफ परेशान कर सकता है। उसका पेट साफ होना बहुत ज़रूरी है। हो सके तो बच्चे को दूध ना ही पिलाएं तो बेटर होगा। जितने दिन तक उसको कफ नहीं निकल जाती शरीर से, उसको दूध ना दें, दूध बंद रखें तो अच्छा रहेगा। नमस्कार।